हेलो बच्चों। अरे वाह, ये तो बस है, रेड कलर की बस। इसकी विंडोज ब्लैक कलर की हैं। देखो बच्चों, अरे यहाँ कौन कौन बैठा हुआ है? यहाँ तो पांडा बैठा है, मंकी बैठा है और बियर बैठा हुआ है। चलो बच्चों, अब इस बस को हम आगे लेकर चलते हैं। चलो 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 चलो। अरे ये क्या, यहाँ तो एक बेबी है। अरे ये क्या बच्चों, यहाँ से तो एक ऑयल टैंकर बेबी के पास आ रहा है और यहाँ से बस भी उसके पास जा रही है। ओ शिट, बच्चे को बचाना होगा। स्पाइडरमैन, ये है स्पाइडरमैन। चलो बच्चों को बचाते हैं। चलो, यस, हमने बच्चे को बचा लिया है। और चलो अब हम आगे चलते हैं। चलो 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 चलो। अरे ये क्या है? ये तो बेबी जिराफ का हाउस है। कितना क्यूट है ये। चलो अब सब हम बेबी जिराफ के घर पर चलते हैं। मंकी तुम भी चलो, पांडा तुम भी चलो और बेबी बियर तुम भी चलो। अब हम अपनी बस के साथ आगे चलते हैं। चलो चलो चलो। अरे ये क्या है? ये तो छोटा सा ऑटो है। कितना क्यूट है ये। देखो देखो कितना प्यारा है बच्चों। चलो इसके साथ हम आगे चलते हैं। अरे ये कौन है? ये तो कैप्टन अमेरिका है। शायद इन्हें कहीं जाना है, तभी अपनी जीप में बैठकर जल्दी से ये तैयार होकर जा रहे हैं। चलो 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 चलो। अरे ये कौन है यहाँ पे? ये तो टाइगर है और रैकून और फ्रॉग अपने टॉय के साथ खेल रहे हैं। देखो बच्चों, और शायद टाइगर रैकून को खाना चाहता है। चलो बच्चों, हमें टाइगर की पिटाई करनी पड़ेगी। चलो हम बचाते हैं रैकून और फ्रॉग को टाइगर से। चलो चलो चलो। अब हमने टाइगर की पिटाई कर दी और रैकून और फ्रॉग को बचा लिया है। अरे बच्चों, यहाँ क्या है? यहाँ तो फिश है, राइनोसोरस है, डक है और टॉर्टॉइस है और यहाँ पर ट्रक भी है। चलो बच्चों, अब हम इन्हें ट्रक में बिठाते हैं। चलो डक तुम भी बैठो, टॉर्टॉइस तुम भी बैठो, राइनोसोरस तुम भी बैठो और कौन बचा? फिश, फिश तुम भी बैठो। और अब हम आगे चलते हैं। चलो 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 चलो। अरे यहाँ क्या है? यहाँ तो 3 स्कूटर है। देखो बच्चों कितने प्यारे हैं ये। येलो कलर, ग्रीन कलर और ऑरेंज कलर। कितने सुंदर हैं ये। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। देखो बच्चों, ये क्या है? अरे ये तो बेबी डक है जो कि कार में बैठा हुआ है। शायद से घर जाना है। चलो बच्चों, इसे घर छोड़ कर आते हैं। चलो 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 बच्चों, बाय।